भाई क्या छींक रोकने से सच में जान जा सकती है? देखो पहले ये समझो कि छींक आती क्यों है। जब भी हमारी नाक में धूल मिट्टी या कोई जर्म्स जाते हैं तो हमारा दिमाग तुरंत ऑर्डर देता है इनको बाहर निकालो, और तभी छींक आती है। और कोई ऐसी वैसी छींक नहीं आती। छींक की स्पीड करीब 160 किलोमीटर पर आवर तक पहुंच जाती है। मतलब पूरा मामला एक झटके में बाहर निकल जाता है। लेकिन अगर तुमने उसे रोक लिया तो वो मामला अंदर ही फंस जाएगा। नतीजा गले में चोट लग सकती है, कान के पर्दे फट सकते हैं, आंखों की नसें फूल सकती है और कभी कभी दिमाग तक को नुकसान पहुंच सकता है।